अच्छे से बारिश हो रही है। और वो देखिए यहाँ पे पानी, यहाँ पे गड्ढे भी बन गए, यहाँ पे भी गड्ढे बन गए। ऊपर तो अच्छे से बारिश हो रही है, देख सकते हैं ऊपर अच्छे से बारिश हो रही है। और जहाँ पे ये लगा हुआ है ना, ये चीज टीन, वहाँ पे भी गीली हो रही है, देख सकते हैं। और कुछ कुछ हमारे घर के पास भी है। और यहाँ पे तो मुझे भी हवा लग रही है और मुझे ठंडी भी लग रही है, हवा भी चल रही है। वहाँ पोस्टर पे देख सकते हैं क्या लिखा है, आप देखो, ये लिखे है, ठीक है। यहाँ पे ये जैसे टीन पे है।